अंडा लेकर भाग जाता हूँ। अबे ये तो मेरा अंडा लेकर भाग गया। भाई तू सामान देख, मैं अभी उस कमीने को पकड़ कर लाती हूँ, नहीं तो ये भी लेकर भाग जाएगा। देख भाई मैं तेरा सामान वापस ले आई। थैंक यू दीदी, तूने मेरा दिल जीत लिया। अरे ये तो फिर से लेकर भाग गया। भाई एक काम कर, इस बार मैं तेरा सामान देखती हूँ और तू उसे पकड़ के ला। जरा अच्छे से ध्यान रखना। अरे ध्यान तो मैं इतने अच्छे से रखूंगी कि तू सोच भी नहीं सकता। नो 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 नो। अरे बाप रे, ये दोनों तो मेरा सामान लूटकर मुझे ही चूतिया बना गया।